एवं अंचल पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान जस्ट मिली उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और सगलर उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती प्रभाव में आज प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं 13टी जिला को रेड वार्निंग जारी कर एने आपण अलर्ट रुहतु तेज आगक ओडिशा रे केउ सब जिला को अधिक अधिक मात्रा वर्षा रही केउ सब जिला को बिजुली घड़घड़ी नहीं सतर्क सूचना जारी कर भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना बास्ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित भिडियोटी को बहु मात्रा सेयार करूँ आपण मैंने जदि आम चैनल पर नुआ प्रथम थर पर वीडियो को देखुंत ताल आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल चिन्ह को दबाई रखिए और केउं जिले भिडियोटी को देखुंत कमेंट माध्यम निहाती जनइबे। तो बर्तमान जस्ट मिली उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न उत्तर ओडिशा पश्चिमबंग ठारे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती या सहित जड़ित घूर्णिबेल समुद्र ठार 7.6 किलोमीटर जाए व्यापी यह आगामी 2 दिन मध्य उत्तर ओडिशा और गांगी और पश्चिमबंग दे उत्तर पश्चिम दिग गति कर प्रभाव में आज विशेषकर 13टी जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी सहित रेड वार्निंग जारी कर आगामी 3 दिन पर्यंत अत्यधिक प्रबल अति प्रबल वर्षा और चेतावनी मिली आगामी 3 दिन पर्यंत अत्यधिक प्रबल अति प्रबल और वर्षा नहीं चेतावनी जारी कर पाणीपाग केन्द्र पुरी में वर्षा जारी होता बेले मेघुआ पाग सहित 2 दिन जाए प्रबल वर्षा नहीं वार्निंग जारी कर आगामी 3 दिन पर्यंत अत्यधिक प्रबल अति प्रबल और वर्षा नहीं चेतावनी जारी कर पाणीपाग केन्द्र पुरी में वर्षा जारी होता बेले मेघुआ पाग सहित 2 दिन जाए प्रबल वर्षा नहीं वार्निंग जारी कर आसमा 24 घंटा मध्य अनुगुल बौद्ध सोनपुर संबलपुर देवगढ़ भीषण वर्षा सहित रेड वार्निंग जारी कर कोरापुट नवरंगपुर कंधमाल रायगड़ा कलाहांडी बलांगीर गजपति कंधमाल नयागढ़ बौद्ध खोर्धा पुरी कटक ढेंकानाल सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ मयूरभंज केन्दुझर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा ऑरेंज वार्निंग जारी कर सहित अन्य जिला को प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी रही बास आज संपूर्ण पाणीपाग खबर तेज दर्शक बंधु जदि आप पाणीपाग रिलेटेड सठिक सूचना जानवा चाहते आम सहित जोड़ी रुहतु वीडियो को बहुमात्रा लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करूँ जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आप गोटे चैनल माध्यम पाइपर रोचे जय जगन्नाथ।